दोस्तों, मैं आज फिर एक नया वीडियो लेकर आ गई हूँ। और दोस्तों, मुझे मैसेज पे मैसेज किया जा रहा है कि मैं एक हिचकी वाला वीडियो बनाऊँ, और मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं हिचकी वाला वीडियो कैसा बनाऊँ। तो मुझे बताया गया है कि कुछ तीखा खा के हिचकी वाला वीडियो आप बनाइए, रिक्वेस्ट करिए, तब जाकर मैं ये वीडियो बना रही हूँ। पता नहीं ये खाने के बाद मुझे हिचकी आती है या नहीं आती। देखो, मैंने सलाद काट के रखा है, टमाटर, और उसके अंदर मैं ये 2 चम्मच मिर्ची डालूँगी, ठीक है, लाल मिर्ची। तो चलिए देखते हैं। दोस्तों, आप देख रहे हो कि मेरी आंखों में से आंसू निकल आए हैं, और जीभ भी बहुत ज़्यादा जल रही है, और मैंने अभी तक पानी नहीं पिया है। और मैंने पानी भर के रखा है, पूरे 2-3 मिनट का वीडियो बन गया, पर मैंने पानी नहीं पिया, अब पी रही हूँ। बताइएगा कि आपको मेरा ये वाला बिल्कुल स्पाइसी वाला वीडियो कैसा लगा। छन्नी लेके चांद को देखना और फिर अपनी बीवी को देखना, उनके पैर छूना, और मैं नहीं छूऊंगा उनके पैर। अरे पाँव नहीं छूने हैं, तुमको सिर्फ एक दिन के लिए उपवास करना है। भाई हमने उपवास नहीं करना। दोस्तों, सवेरे मैंने हरी मिर्ची खाई तो भी मुझे हिचकी नहीं आई, थोड़ी बहुत 2-3 हिचकी आई, उसके बाद में हिचकी नहीं आई मुझे। और अभी मैंने लाल मिर्ची सलाद के साथ में खाई तो भी मुझे हिचकी नहीं आई, सिर्फ बस तीखा ही लग रहा मुझे। आप भी बताइए कि इससे मैं हिचकी कैसे लेके आऊँ। बस मैं इतना ही कर सकती, इससे ज़्यादा तो बिल्कुल नहीं कर सकती मैं।